आज आपको खिलाते हैं मुंबई स्टाइल बड़ा पाव, वो भी जम्मू में। ये देखिए फ्रेश बड़े यहाँ पे रेडी हो चुके थे और सॉफ्ट सा पाव यहाँ पे आ चुका था। इसके बाद इसमें डाली जाती है इनकी स्पेशल लहसुन वाली चटनी, साथ में भैया के प्याज कटिंग स्किल्स भी आप चेक कर सकते हो। इसके बाद इसमें अनियन डालने के बाद ये आ चुका था फ्रेश बड़ा, और ये है इनकी स्पेशलिटी जो रहती है फ्राइड वाली मिर्ची। उसके बाद आ चुकी है मिंट वाली चटनी। सबसे पहले आपको ये फ्राइड मिर्ची ज़रूर खानी है, बहुत ज़्यादा बढ़िया होती है, एक नंबर। उसके बाद ये फ्रेशली मेड बड़ा पाव भैया टेस्ट में था ज़बरदस्त। जिसने ट्राई किया है कमेंट्स में बताना, लोकेशन स्क्रीन पे शेयर की है। और ऐसे अपडेट्स के लिए फॉलो करना शिवासोल ब्लॉग्स को।